Welcome back, everybody, at Dr. Amina Classes. So you must be observing this is a fresh face. Yes, it is. I'm Dr. Aisha Khan, and I'm going to be your faculty for the chemistry online classes. So there must have been a doubt that what is the doctor doing here? Nothing but actually teaching and public speaking, connecting with people, counseling. These all are my hobbies. I'm very passionate about this stuff. And so I have been doing this along with my doctor course, that is MBBS. This is my fifth year that I'm connected with the institute as a faculty for class 10th boards, taking the chemistry department for class 10th. Apart from counseling the students, being there for them and helping them during exam times and otherwise any study tips they want, any moral support, that kind of stuff. So yes, and I also hope that all of you are safe and doing great during this time of lockdown. Also making the most of your time, that is enjoying and sleeping more and quality time with family. But now I also hope that all of you know that we also need to dedicate at least 1 hour or 2 hours a day to our studies. Because now the holiday season and the zone, you have been too much in that zone. Okay, now it's time to pull up your socks a little bit and to be a little focused and a little practical and not in the mood and always enjoying. You have to come out of that inertia. Change is difficult at the beginning, but slowly you will get in that phase and you will, I can take this as a guarantee, you will love these classes. Because these online classes, it's a huge blessing for you guys, let me tell you. A little comparison between online and offline. Online classes, which I was initially of the impression that it's gonna be easy, you know, work from home, make some videos, aaram se baith ke padhana hai, usme kya hai. But now, as I've seen other faculty members who have already uploaded the videos on the channels, online videos, uploading it on YouTube, editing, processing, digitalization, it is actually more labor intensive than the offline videos. Or you just walk into a class, you have all the students sitting there, plus for a teacher, you know, there's more student-teacher interaction. You can ask, hey, what are you doing? Why are you talking? But in online, you know, you have to ensure that you're always involving everyone with you and to keep the lecture really interesting, you know. So there is a kind of a little disconnect between the, for the teacher side, but for the student side, I am telling you, I'm a huge fan of online classes because I have been a university merit holder and have been a great student throughout, thankfully by God's grace. But I, let me tell you, I have a lot of experience in the line of education because I have been a student for 20 years of my life itself. So school life and 11th and 12th, NEET, and then 5.5 years of, you know, medical studies, which is the most difficult course in the world, MBBS, and also got selected in the MD entrance examination. I'm very ready to soon my MD. I'm very ready to join my MD course in radio diagnosis. So let me tell you that for a student, the online classes are a huge blessing because offline mein kya hota hai, once the teacher is there, kai bar we have good days, we have bad days. Kai bar aise din hote hain, your mind is not able to concentrate or you're literally not well or you're not in the mood to study. Or aapke offline mein kya hota hai, that lecture is taken once and maybe it's for once in your lifetime. अब आपका एग्जाम भले 6 महीने बाद हो, 1 साल बाद हो, या अगर आप नीट IIT की प्रिपरेशन कर रहे हो तो 11th में जो पढ़ा है वो 12th में एंड में आएगा काम 2 साल बाद. सो ऑफलाइन में ये रहता है दैट इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर द स्टूडेंट. आपका जैसे 1 घंटे का क्लास है, इन दैट 1 आवर यू एज अ स्टूडेंट हैव टू मल्टीटास्क. आपको नोट्स भी बनाने, काफ़ी अच्छे डिसेंट नोट्स जो आपको 6 महीने बाद समझ में आए और पढ़ने का भी मन करे उसमें से, प्लस आपको टीचर का सुनना भी है, साथ में कोऑर्डिनेट करना है टीचर के साथ, और आपको साथ ही साथ पूरी चीज़ें समझना भी है और अपने कॉन्सेप्ट्स भी बिल्ड करने हैं उसी क्लास में इन दैट 1 आवर पीरियड. ऑनलाइन में यू हैव द बेनिफिट. आप चाहो तो आप एक बार सिर्फ वीडियोज़ देखो, समझ लिया पूरा, नेक्स्ट टाइम यू हैव द वीडियोज़ विद यू, यू कैन वॉच. आपको जो पार्ट समझ भी नहीं आया, यू कैन री वॉच इट अगैन एंड अगैन. आप एक बार सिर्फ सुन लो वीडियो ध्यान से, नेक्स्ट टाइम यू कैन पॉज द वीडियो एंड कीप मेकिंग नोट्स विद दैट. So
So the stress on you as a student decreases, the opportunity to learn and to relearn and to revise, that is all with you like a weapon. So I want you to be actually grateful to God that you have this online platform, that you are not going to lack in your studies or in your career, of course. And we are there with you in this time, not only as a medical serving the nation during the COVID crisis, but also I'm all there for you guys, for my juniors. I cannot stand a lack in your studies, no matter what happens. So what I expect from you is something very basic. That is, first of all, a little bit of motivation, a little bit of spark, and secondly, to subscribe to the channel and to suggest it to your friends. Because as you know that we have come up with online, and this is the beginning phase, just 1 month we have celebrated, and there has been a great response, which is again a booster for the teachers, for the faculty, for our digitalization team. And I want the same to continue, even a better and better response. You are all there with your honest feedback. If you don't like something, you have suggestions, be open and do let us know in the comment section. Do subscribe to the channel, do like the videos, ask your doubts and be interactive and connected with us, so that we can overcome this crisis, and once the lockdown is over, we do not have regrets. Because we did not waste our time like a stupid, silly person. We were logical and practical enough to enjoy as well as to side by side study, develop an orientation, and not having a FOMO, that is a fear of missing out. No, you are not missing out on anything, right? So in chemistry, let me tell you a little bit about the class 10th course. In total, you are going to have 5 chapters, right? And in total aapka science rahega, usme you have 3 divisions, that is physics, chemistry and biology. So I take chemistry, this is my 5th year if I am continuing with this throughout the session, but right now online, I hope I'll be there with you guys. So make the most of these videos and this time of lockdown. So in chemistry, we have total 5 chapters, theek hai? Hamare total 5 chapters rahenge. Chapter 1, which you can see on the screen, chemical reactions and equations. Chapter 2, acids and bases. Chapter 3, that is metals and non-metals. Chapter 4, that is carbon compounds. And chapter 5, that is periodic classification of elements. So let me tell you as a disclaimer itself, that chapter 1 is the least interesting out of it all. छोटा चैप्टर है, स्टार्टिंग का चैप्टर है, थोड़े से बेसिक्स ब्रश अप करना होते हैं, बैलेंसिंग ये सब आपको सिखानी होती है, तो इसमें आपको इतना मजा नहीं आएगा. बट आई कैन टेल यू फॉर श्योर दैट द कमिंग चैप्टर्स आर रियली रियली फन एंड यू एंजॉय देम अ लॉट. लाइक चैप्टर 2 है, 3 है, कार्बन एंड कंपाउंड्स, यू विल गेट अ स्नीक पीक इनटू ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, राइट? जो आप अगर साइंस लेते हो तो 11, 12 में ह्यूज पार्ट इज ऑर्गेनिक केमिस्ट्री. You will get a lot of exposure into that with the help of carbon and compounds. So I can tell you for sure the chemistry course is very interesting. 9th mein thoda sa difficult tha because 9th mein physical chemistry wala part zyada tha. But 10th ki chemistry is organic chemistry, inorganic chemistry or physical wala part isme sabse kam hai. So a lot of people, they love chemistry in class 10th. Also this score, awesome maths. I have a record of my students. I'm very blessed by God, it's all by the grace of God, but I don't shy away to tell you that students really excel in my subjects. For the last 4 years, I can tell you I have got great students, a great bunch of students, class toppers, school toppers, everything. And unke saal bhar bhi jo class tests hote hain, always chemistry is one subject they are happiest to tell, like, ma'am, I got full marks or hardly half a mark or 1 mark got it. So I can assure you, if you sail in the boat with us, you are safe, and I can give you the guarantee that I, as the captain of the ship, will ensure that the ship sails, you reach the kinara, and you do succeed. Okay? So chapter 1 हम start करेंगे और इसमें आपको मजा आएगा. हो सकता है इतना मजा नहीं आए, थोड़ा सा balancing वाला part कुछ कुछ tough भी लग सकता है starting में, but I want you to be there with me because you know the coming chapters are going to be more cool. And you're gonna love them. ठीक है? So chapter 1 हमारे सामने NCERT खुली हुई है. So why the NCERT? आप सिर्फ NCERT से पढ़ाते हो क्या? No way. And yes also. No and yes. ऐसे कैसे हो सकता है? पहले NCERT पढ़ना होती है. It's ultra important. मतलब a person is literally stupid if he does not know the NCERT.
NCRT, each and every word, each and every diagram, each and every activity, each and every in-text question, each and every question which is present at the end of the exercises. Right? Each and everything of NCRT, first you have to have a strong grip over that. Uske baad we do some extras which are relevant and important for you. Then it is optional. There are some students who come to us, we are preparing for Olympiads, for NTSC, for KYP. So theek hai, we are there with you. If you want extra, we can give you. But the first and the basic foundation has to be the NCRT. Once you have a strong grasp over the book, after that you can do whatever you want and we are there with you. Aap jitna maangoge extra, we can tell you all the extra knowledge, extra questions, NCRT ke questions kar liye, then we do NCRT exemplar questions, then extra questions. Theek hai, then we give you even past year's questions, sample papers, everything is done. But the starting and the ending has to be NCRT. In the starting, aapka har class chemistry ka, to I'm telling you, har class NCRT se shuru hoga. Lot of lectures we'll take on the NCRT. Once you are done, once you are confident, then we will take a few lectures jisme hum kuch extra discuss karenge, extra high level, high order thinking, hot questions discuss karenge, tests lenge aapke. Par end ye aapki starting ho gayi, beech mein aayega aapke extras aur end mein bhi. आपके पास जो नोट्स हैं आपको मिलेंगे, आप साइड बाय साइड अभी बना सकते हो, या तो ये वीडियो देखो सिर्फ इसको समझने के लिए, नेक्स्ट टाइम वीडियो की वॉल्यूम बंद कर देना, म्यूट कर देना, और वीडियो को सिर्फ आप क्या करना है, पॉज करते करते नोट्स बनाते जाना साइड में, ठीक है? बिकॉज आई थिंक दैट इट्स वेरी डिफिकल्ट टू कोऑर्डिनेट बिटवीन लिसनिंग एंड टेकिंग डाउन द नोट्स. या तो आप नोट्स अच्छे से फिर बनाते हो या फिर आप टीचर को सुनते हो. तो आई सजेस्ट ये वाला जो लेक्चर है, इन द फर्स्ट गो लिसन टू मी, understand the concepts, understand the basics. And in the second part, आपको क्या करना है, वीडियो की आवाज़ पे चलानी नहीं है. वीडियो को पॉज करा, जॉट डाउन करा जो करना था, फिर फास्ट फॉरवर्ड करके नेक्स्ट पेज में जो मैंने लिखा था वो जॉट डाउन करा, और विद इन 15-20 मिनट्स आपने इस लेक्चर की नोट्स बना ली इन द सेकेंड ग्रुप. सो डू विद दिस, इट्स अ मोर लॉजिकल अप्रोच. ठीक है, सो हम एनसीईआरटी से स्टार्टिंग करते हैं और एनसीईआरटी से एंड करते हैं. मतलब जब तुम्हारा साइंस का पेपर होता है, जिसमें हर साल देखा जा रहा है 3 से 4 दिन का गैप मिलता है बोर्ड्स में, उसमें हम बच्चों से कहते हैं तुम्हें सिर्फ हमारे नोट्स पढ़ने, और हमारे नोट्स मीन्स मेन दे आर डिराइव फ्रॉम द एनसीईआरटी, द एसेंस ऑफ द नोट्स इज द एनसीईआरटी. सो एंड भी आपकी एनसीईआरटी से है. एग्जाम के जस्ट पहले, 2 दिन पहले, 3 दिन पहले, इवन 1 हफ्ता पहले आप एनसीईआरटी पढ़ते हो. स्टार्टिंग भी सब कुछ आपका बेस एनसीईआरटी से बनता है. बीच में डिपेंडिंग ऑन योर कैलिबर, डिपेंडिंग ऑन योर मोटिवेशन लेवल, वी कैन गिव यू एज मच एज यू वॉन्ट. नहीं तो यू स्टार्ट विद द एनसीईआरटी, यू एंड विद द एनसीईआरटी, एंड यू विन विद द एनसीईआरटी. ठीक है, आपके अच्छे मार्क्स आते हैं, आपको सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ना है. इन 10 बोर्ड्स आई गॉट ग्रेट मार्क्स, लाइक मैथ्स आई गॉट 100 out of 100 स्कोर, इन साइंस ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट स्कोर, 99. सो आई कैन टेल यू मैंने ज़्यादा कुछ माथा पच्ची की नहीं है, जस्ट इट वॉज एनसीईआरटी फॉर साइंस एंड मैथ्स एंड ऑल द क्वेश्चंस, राइट? सो चैप्टर 1 चले इस पर स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले तो हमको ये समझना होता है, केमिकल वाला जो वर्ड है ये थोड़ा सा परेशान करता है. एक चीज़ होती है केमिकल चेंज, ठीक है, मैं अभी लिख रही हूँ. I might not be able to have an eye contact with you all the time. I have to write down. So एक chemical change होता है, फिर एक होता है chemical reaction, right? और एक चीज होती है. Any guesses? Please be involved with the class. Don't sit there like some passive audience. Chemical change हो गया, chemical reaction हो गया, और क्या होता है? Chemical equation, ठीक है? केमिकल इक्वेशन. तो सबसे पहले तो ये जो मिलते जुलते पर्यायवाची शब्द लग रहे हैं, इनके बीच में जो डिफरेंसेस हैं, सटल डिफरेंसेस हैं, उनको समझने की कोशिश करते हैं. केमिकल चेंज का क्या मतलब? सब कुछ इंपॉर्टेंट तुम्हारा केमिकल चेंज है. अगर केमिकल चेंज तुम्हें समझ में आ गया कि यस केमिकल चेंज है, केमिकल चेंज हो रहा है, तो फिर केमिकल रिएक्शन और इक्वेशन तो इट्स लाइक अ फॉर्मैलिटी, इट्स लाइक अ फॉर्मैलिटी. द मेन बेसिस इज द केमिकल चेंज. चलो आप लोग बताओ केमिकल चेंज क्या होता है. आई वॉन्ट टू लिसन, आप वहां भी बैठे हो, अपने घर में कहीं पे भी हो, रिस्पॉन्ड करें आप. केमिकल चेंज क्या होता है? आई होप यू हैव कम अप विद सम आंसर्स. देखते हैं कौन कितना सही बता पाया. सो हमारे जो केमिकल चेंज होता है उसमें मैं तुम्हें एक ट्रिक बता रही हूँ, ठीक है? केमिकल चेंज, क्योंकि तुम एक चीज पढ़ते हो केमिकल चेंज, और एक दूसरी चीज होती है फिजिकल चेंज.
तो केमिकल चेंज के लिए ट्रिक याद करो अभी, CST, ठीक है? अभी लिखना विखना मत, डोंट टेक नोट्स, चुपचाप सुनो और एंजॉय करो लेक्चर को. CST ऊपर नीचे, व्हाट इज दिस? दिस इज ऑल यू नीड टू नो अबाउट केमिकल चेंज. और एक वर्ड और याद रखना, इररिवर्सिबल. एक और वर्ड क्या है? इररिवर्सिबल, इररिवर्सिबल, इररिवर्सिबल. सो केमिकल चेंज डिफाइन करने के लिए तुम्हें सिर्फ ये दो क्राइटेरिया चाहिए. नंबर वन, CST ऊपर नीचे, एंड नंबर टू, यू वांट इट टू बी इररिवर्सिबल. इसका क्या मतलब है? चलिए बताते हैं. सी इज योर कलर, कलर चेंज, ठीक है? एस इज योर स्टेट, अभी किस स्टेट में हो आप? हैप्पी स्टेट में, सैड स्टेट में या स्लीपी स्टेट में? एंड टी इज एक्चुअली योर टेम्परेचर, ठीक है? अच्छा, फिर ऊपर नीचे क्या होता है? एनीवन नोस? आई थिंक नाइन्थ में भी इक्वेशंस तो बनाए होंगे. ऊपर कोई चीज मतलब एवोल्यूशन ऑफ अ गैस, तो ऊपर एरो बनाते हैं हाइड्रोजन गैस ऊपर. और नीचे कहाँ पर बनाते हो? कभी भी कोई PPT प्रेसिपिटेट आते हैं तो आप उसको नीचे डिमार्केट करते हो डाउनवर्ड्स एरो के साथ. तो ये है तुम्हारी पहचान एक केमिकल चेंज. केमिकल चेंज हुआ मतलब किसी चीज में CST ऊपर नीचे में से कम एक चीज बदली. या तो कलर चेंज हुआ, रिएक्टेंट था और प्रोडक्ट था, तो रिएक्टेंट के बाद रिएक्शन हुआ और जो नए प्रोडक्ट्स बने, तो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का या तो कलर अलग अलग था, सो देयर इज अ कलर चेंज इन द कोर्स ऑफ द रिएक्शन. या स्टेट चेंज हुई मतलब लेफ्ट हैंड साइड पे जो रिएक्टेंट्स थे वो मान लो सॉलिड स्टेट में थे और राइट साइड पे जो प्रोडक्ट बना वो लिक्विड था या गैशियस फॉर्म में था, तो स्टेट चेंज हुई. या आई एम नॉट सेइंग एंड ये पांचों क्राइटेरिया फुलफिल होना चाहिए, आई एम सेइंग और, ये या ये या ये, एटलीस्ट वन होना चाहिए, वन से ज्यादा भी हो सकते हैं किसी रिएक्शन. तो या तो कलर चेंज होना चाहिए, रिएक्टेंट्स का कलर अलग था, प्रोडक्ट्स का कलर कुछ और है. या स्टेट चेंज होना चाहिए, रिएक्टेंट्स किसी दूसरे स्टेट में थे, सॉलिड लिक्विड गैस प्रोडक्ट्स उनसे कुछ अलग स्टेट में है. या टेम्परेचर चेंज होना चाहिए, टेम्परेचर यानी टेम्परेचर या तो बढ़ा रिएक्शन का, एक्सोथर्मिक जिसे कहते हैं, अभी से वर्ड सुनते जाओ फर्स्ट क्लास है, एक्सोथर्मिक जिसमें हीट इवॉल्व होती है. तो आपने एक टेस्ट ट्यूब लिया था, रिएक्शन हुआ, बाद में टेस्ट ट्यूब थोड़ी सी वार्म हो गई तो टेम्परेचर चेंज हुआ. या इसी का जो ऑपोजिट होता है जिसको कहेंगे एंडोथर्मिक, अभी क्या बोला था? एक्सोथर्मिक, हीट बाहर निकली थी, टेस्ट ट्यूब वार्म हो गया था, ठीक है? उसका ऑपोजिट क्या होता है? एंडोथर्मिक, मतलब टेस्ट ट्यूब थोड़ी सी ठंडी हो गई, ठीक है? यानी हीट उसने अब्सॉर्ब करी, हीट को यूज कर लिया एंड टेस्ट ट्यूब टर्न्ड लिटिल कूलर. सो टेम्परेचर चेंज हो सकता है. ऊपर मतलब देयर कैन बी एवोल्यूशन ऑफ अ गैस इन द चेंज ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ द रिएक्शन. या नीचे मतलब देयर माइट बी फॉर्मेशन ऑफ अ PPT. तो कोई केमिकल चेंज होने के लिए ये इनमें से कम एक क्राइटेरिया तो होना ही चाहिए. कलर चेंज हुआ, स्टेट बदल गई, टेम्परेचर चेंज हुआ, बढ़ा या कम हो गया, कोई ऊपर या नीचे. ऊपर मतलब देयर वाज एवोल्यूशन ऑफ सम गैस. कौन कौन सी इंपॉर्टेंट गैसेस पढ़ते हैं हम पूरे 10th में? H2 हाइड्रोजन गैस, O2 ऑक्सीजन गैस, N2 नाइट्रोजन गैस, CO2 कार्बन डाइऑक्साइड. मेनली ये गैसेज होती हैं, कभी कभार सल्फर डाइऑक्साइड ये वो, ठीक है? अनकॉमन रिएक्शंस में. मैं पूरा 10th का तुम्हें आज एक स्नैपशॉट में भी बताऊंगी, समझ रहे हो? एक ओरिएंटेशन डेवलपिंग क्लास है ये, साथ में चैप्टर 1 जितना हो जाए इसको उतना कवर भी करेंगे. या फॉर्मेशन ऑफ अ PPT, कम से कम एक चीज इसमें से होना चाहिए. अच्छा, दूसरी चीज मैंने क्या लिखी? इररिवर्सिबल. ये क्या हो गया है? इररिवर्सिबल मतलब प्रोडक्ट, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट एक बार फॉर्म हो गया, अब उस प्रोडक्ट को तुम, यू कैन हैव एनी टेक्नोलॉजी, एनी सुपर नेचुरल पावर्स, आप अब उस प्रोडक्ट को वापस रिएक्टेंट में नहीं बदल सकते. सो इट इज इररिवर्सिबल. द रिएक्टेंट वंस इट इज गॉन, द प्रोडक्ट इज फॉर्म, इट इज गोइंग टू स्टे दैट वे, इट कैन नॉट कम बैक टू द रिएक्टेंट फॉर्म. ये सब मैंने बहुत टेक्निकल वे में बोला है, इसको बहुत ही प्रैक्टिकल और डे टू डे एग्जाम्पल्स की मदद से हम समझेंगे, ठीक है? सो कुछ केमिकल, मैं कुछ रिएक्शंस या कुछ मतलब प्रोसेस बोलूंगी और आपको गैस करना है कि वो केमिकल चेंज है या वो एक सिर्फ फिजिकल चेंज है, ठीक है? चलिए आप बताएं. ड्राइंग ऑफ क्लोथ्स आपके हिसाब से किस टाइप का चेंज है? फिजिकल है या केमिकल है?
एज सच ना कलर बदल रहा, ना स्टेट बदल रहा, ना टेम्परेचर में कोई चेंज है, ना गैस इवॉल्व हो रही है, ना पीपीटी फॉर्म हो रहा है, और रिएक्शन रिवर्सिबल है. भाई कपड़े गीले थे, उसको आपने ड्राई करा, वापस से उसमें पानी आप स्प्रिंकल कर देंगे, वापस वो डैम्प हो जाएंगे. सो इट इज रिवर्स, बट ड्राई क्लोथ्स कैन गो इन टू वेट एंड वेट कैन गो इन टू ड्राई. ठीक है, इतना इसमें दिमाग लगाना नहीं होता है, बिल्कुल नॉर्मल तुम्हारा जो कॉमन सेंस होता है उसी से समझ में आ जाते हैं. कई बार बहुत ओवर थिंकिंग कर लेते हो इसमें तो हालत सलत हो जाते हैं. जो मैंने CST ऊपर नीचे फटाफट स्कैन थ्रू दैट कि CST ऊपर नीचे में कोई एक या उसमें से अनेक मिल रहे हैं नहीं, और मेन रिवर्सिबल या इरिवर्सिबल ये वाला क्राइटेरिया देखना. चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल बताओ, फर्मेंटेशन ऑफ मिल्क. घर में हमारा दूध का जो हम दही बनाते हैं, कर्डलिंग भी कह सकते हो, फर्मेंटेशन या कर्डलिंग जो प्रोसेस होता है, ये केमिकल चेंज है या फिजिकल चेंज है? दूध कैसा होता है, लिक्विड स्टेट में होता है, मेबी कोलॉइड होता है, और कर्ड कैसा होता है, इट इज सॉलिड की तरफ होता है कर्ड. तो स्टेट में चेंज हो गया, कलर तो सेम है, टेम्परेचर ये सब कुछ नहीं. और रिवर्सिबल या इरिवर्सिबल, ये तुम्हारा शॉट है, ये मैं बता रही हूँ तुम्हें ट्रिक. ठीक है, नॉर्मल इंसान इसमें अपना टाइम बहुत वेस्ट कर सकते हैं. तुम इसको फटाफट स्कैन करो, गो थ्रू CST ऊपर नीचे एंड फोकस मोर ऑन द ट्रिक वाला. ठीक है, बी स्मार्ट. इरिवर्सिबल या रिवर्सिबल है, अगर कोई भी इरिवर्सिबल है तो वो केमिकल चेंज होता है, बिकॉज फिजिकल चेंज इज रिवर्सिबल. ठीक है, सो आप दूध से दही बना लिया, पर वापस कर्ड से आपके पास कोई टेक्नोलॉजी नहीं कि कर्ड से आप वापस मिल्क फॉर्म में नहीं आए. ठीक है, ये हो गया. अच्छा, और ये बताओ रस्टिंग ऑफ आयरन. ठीक है, जो जंग लग जाते हैं, दिमाग में जंग नहीं लगना चाहिए, माइंड शुड ऑलवेज बी यंग एंड फ्रेश. रस्टिंग ऑफ आयरन का क्या होता है? छोटा वाला क्राइटेरिया यूज करो जो ट्रिक है, रिवर्सिबल है इररिवर्सिबल है. जंग एक बार लग गया तो लग गया, इट इज अ केमिकल चेंज. ठीक है, और बाकी चीजें भी मिल रही है, कलर चेंज हो रहा है, क्योंकि जो लोहा होता है, जो आयरन होता है या स्टील होता है, वो तो ग्रेश कलर का होता है, पर जो रस्ट फॉर्म होता है वो तो रेडिश ब्राउन कलर का होता है, फेरिक ऑक्साइड. ठीक है, सो ये हो गया. और इसी तरह से कोई कहे हीटिंग, आपने किसी भी मेटल को हीट करा तो ऑब्वियसली वो हॉट से कोल्ड हो गया और वापस कोल्ड से हॉट में हो सकता है. ठीक है, सॉरी, हाँ, कोल्ड से हॉट हो गया, हीट करा और वापस ठंडा हो जाएगा थोड़ी देर में, तो ऑब्वियसली फिजिकल चेंज है. तो इन सब का हम लिखते जाते हैं. ड्राइंग ऑफ क्लोथ्स इज अ फिजिकल चेंज, फर्मेंटेशन इज अ केमिकल चेंज, रस्टिंग ऑफ आयरन इज अ केमिकल चेंज. वैसे ही डाइजेशन ऑफ फूड, आपकी बॉडी के अंदर एंजाइम्स ने पूरा फूड के ऊपर एक्ट करा, उसको सॉलिड खाने का जो निवाला था उससे उसने उसको डाइजेस्टिव जूसेस और HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड और एंजाइम्स की मदद से पूरा पचा दिया. एट द एंड यू हैव व्हाट, फीसीज. सो ऑब्वियसली यू कैन नॉट चेंज फीसीज टू फूड, इट इज गोइंग टू बी अ केमिकल चेंज. सिमिलरली रेस्पिरेशन जो ब्रीदिंग है उसको फिजिकल चेंज कह सकते हैं, सांस लेना, इनहेल और एक्सहेल करना, पर जो सेल्यूलर रेस्पिरेशन है जो हर सेल के अंदर होता है, ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन गिव्स CO2 प्लस वाटर प्लस हीट, ये जो सेल्यूलर रेस्पिरेशन है ये तुम्हारा एक केमिकल चेंज है, क्योंकि जो ग्लूकोज ब्रेकडाउन हुआ है CO2 और वाटर में जो बदला है, वो CO2 और वाटर वापस ऐसे ही बैठ के तुम्हारे सेल्स में कंबाइन करके ग्लूकोज नहीं बना सकते, ग्लूकोज तुम्हें वापस फूड के थ्रू लेना पड़ेगा. ठीक है, तो ये एक ओरिएंटेशन अभी डेवलप हो रहा होगा. अब हम ये चीज़ हमें समझ में आ गई है. ठीक है, सो फिजिकल चेंज और केमिकल चेंज तो मैं समझ में आ गया. तो मैंने क्या लिखा था, तीन वर्ड्स लिखे थे मैंने, फर्स्ट था केमिकल चेंज. सो अब ये इसमें क्लैरिटी आ रही है कि केमिकल चेंज होने के लिए जो टेक्निकल बातें हैं बड़ी बड़ी CST या ऊपर नीचे ये सब तो ठीक है, पर अगर आपको फटाफट एग्जाम में करना है सॉल्व क्वेश्चन तो आप रिवर्सिबल या इररिवर्सिबल ये ट्रिक आप लगा दो उसमें. ठीक है, तो हमने थ्योरेटिकल बात भी कर ली और असली जो काम आएगा प्रैक्टिकल वो भी देख लिया. दूसरा, अब आप मुझे बताएं व्हाट इज अ केमिकल रिएक्शन. केमिकल रिएक्शन इट इज अ रिप्रेजेंटेशन. ठीक है, आप किसी चीज को रिप्रेजेंट कर रहे हो, सो इट इज अ सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन. इट इज अ सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन. ठीक है, आई यूज सम शॉर्ट हैंड, पूरा नहीं लिखेंगे. सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ केमिकल चेंज. केमिकल चेंज हुआ तो आप उसको रिप्रेजेंट करना चाह रहे हो एक रिएक्शन फॉर्म में. ठीक है, विद द रिएक्टेंट्स, शॉर्ट में R लिख देते हैं. ठीक है, रिएक्टेंट्स दैट इज R,
on the left hand side, reactants on the left hand side which get converted, reactants on the left hand side which get converted to form products. Reactants kis mein convert ho rahe hain? To form products, that is P. Aur usko kahan likhte ho? On the right hand side. Theek hai? To hum aisa short mein bhi usko bata sakte hain, denote karke. For example, A plus B is giving C plus D. So A and B dono hi kya kehlaye jayenge? Reactants. और C एंड D हमारे प्रोडक्ट्स हैं. और ये जो एरो हेड है ये बताता है डायरेक्शन ऑफ द रिएक्शन. ज्यादातर रिएक्शन यूनिडायरेक्शनल होते हैं, दैट इज रिएक्टेंट्स ओनली फॉर्म प्रोडक्ट्स, यानी इररिवर्सिबल होते हैं. कुछ रिएक्शंस होते हैं जिसमें आपका एरो ऐसा भी मिल सकता है, A प्लस बी गिविंग C प्लस डी, दैट इज रिवर्सिबल रिएक्शंस. ठीक है, तो लेफ्ट हैंड साइड पे रिएक्टेंट्स है, राइट हैंड साइड प्रोडक्ट है, बीच में एक एरो है, पर उस एरो की ये वैल्यू है कि वो हमें बताते हैं व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन. भाई ज्यादातर टाइम तो रिएक्शन लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड जाते हैं प्रोसेस, लेकिन कभी कभी कुछ रिएक्शन रिवर्सिबल होते हैं, वो लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड में जा रहे हैं, प्रोडक्ट्स वापस टूट के अपने रिएक्टेंट फॉर्म में भी कन्वर्ट हो सकते हैं. ठीक है, इसका एक एग्जाम्पल है जो अभी शायद तुम्हें इतना समझ में नहीं आए, बट फॉर द सेक ऑफ एक्सप्लेनिंग, जैसे CH3COH होता है जब वो आयोनाइज होता है, ये एक वीक एसिड है, कम्प्लीटली आयोनाइज नहीं होता, तो ये CH3COO नेगेटिव प्लस H पॉजिटिव, एंड दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ अ सिंपल रिवर्सिबल रिएक्शन. ठीक है, सो ये तुम्हारा केमिकल, हमने दो बातें डिस्कस कर चुके हैं हम, कौन कौन सी. नंबर वन, वॉट इज अ केमिकल चेंज, केमिकल चेंज हुआ, अब उसको रिप्रेजेंट कर दिया आपने एक सिम्बॉलिक फॉर्म में, तो वो बन गया केमिकल रिएक्शन. ठीक है, और फिर व्हाट इज अ केमिकल इक्वेशन, केमिकल इक्वेशन भी एक जैसी ही बात है, केमिकल इक्वेशन की भी सिमिलर डेफिनेशन आ जाएगी लाइक अ केमिकल रिएक्शन, वेयर यू विल से इट इज अ सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन वेयर यू हैव टू एक्सप्रेस अ केमिकल चेंज और अ केमिकल रिएक्शन व्हिच इज टेकिंग प्लेस सच दैट द रिएक्टेंट्स आर रिटन ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, द प्रोडक्ट्स व्हिच आर फॉर्मड आर रिटन ऑन द राइट. फिर केमिकल इक्वेशन जब हम लिखते हैं तो उसमें कुछ बातें हमें इंपॉर्टेंट पता होना चाहिए. ठीक है, सो व्हेन वी आर हैविंग अ केमिकल इक्वेशन तो हम उसमें डिस्कस करेंगे, जैसे कोई भी रिएक्टेंट या प्रोडक्ट है तो उसके नीचे जैसे आपको स्टेट लिखना होता है, सॉलिड स्टेट है या लिक्विड है या एक्वस है या गैशियस स्टेट है. ठीक है, कई बार रिएक्शन का आपको टेम्परेचर लिखना पड़ता है एरो के ऊपर, कोई टेम्परेचर है जैसे 100 डिग्री सेल्सियस जो होता है 443 केल्विन, तो कुछ कुछ रिएक्शंस तुम केमिस्ट्री में नॉट मोर देन 4-5 रिएक्शंस, पूरे 10th की केमिस्ट्री में 4-5 रिएक्शंस है मुश्किल से जिसमें तुम्हें टेम्परेचर याद करना है कि मतलब किस स्पेसिफिक टेम्परेचर पे होता है, तो आपको स्टेट्स लिखनी होती हैं. फिर केमिकल इक्वेशन की आपको क्या करना रहती है, बैलेंसिंग. ठीक है, केमिकल इक्वेशन की बैलेंसिंग भी करना होती है. तो हम तीसरे वाले डेफिनेशन पे हैं, दैट इज योर केमिकल इक्वेशन. अब केमिकल इक्वेशन भी क्या है, कुछ फ्यू टाइप्स में केमिकल इक्वेशन को भी उन्होंने डिवाइड करा हुआ है, तो वो भी मैं शॉर्ट में अभी बताती हूँ. आई विल रीड ईच एंड एवरी लाइन ऑफ एनसीईआरटी विद यू, बट अभी मैं खुद से ही थोड़ा सा ओरिएंटेशन डेवलप कर रही हूँ. ठीक है, सो केमिकल जो रिएक्शन है, केमिकल रिएक्शन, सॉरी केमिकल इक्वेशन, केमिकल इक्वेशन किन किन टाइप्स का हो सकते हैं, एनी गैसेस, आपके अगर स्कूल में आपने थोड़ा सा पढ़ा हो, 9th में भी काम किया है, बताओ. यप, नंबर वन इज योर वर्ड इक्वेशन. ठीक है, वर्ड इक्वेशन. देन एक होता है हमारा स्केलेटल इक्वेशन. ओके, देन देयर इज समथिंग कॉल्ड अ बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और स्टैंडर्ड फॉर्म भी यही है. तो वर्ड इक्वेशन का क्या मतलब है, अगर आपने वर्ड्स लिख दिए, फॉर एग्जाम्पल आपने लिख दिया उसमें हाइड्रोजन, वर्ड्स लिखा पूरा है ना, हाइड्रोजन रिएक्ट्स विद ऑक्सीजन यूजिंग इलेक्ट्रिसिटी, दैट इज इलेक्ट्रो. ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी.
सॉरी नॉट दैट, इलेक्ट्रिसिटी अलग है वो. अभी सिर्फ ये सुनो, मैं सिर्फ वर्ड इक्वेशन बता रही हूँ. या सो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन रिएक्ट टू फॉर्म वाटर. तो हमने अभी सिर्फ वर्ड्स लिखे हैं, तो ये आपका वर्ड इक्वेशन हो गया. ठीक है, सिंपल. अब इसी को स्केलेटन, मतलब आप उसका जो हाइड्रोजन का जैसे जो सिंबल होता है स्टैंडर्ड एच, और हाइड्रोजन मतलब एच टू गैस की बात हो रही है, तो एच टू इज रिएक्टिंग विद ओ टू टू फॉर्म एच टू ओ. ठीक है, ये आपका स्केलेटन, एक हल्का सा ढांचा आपने लिख दिया. वर्ड्स को आपने सिर्फ केमिकल सिंबल्स में कन्वर्ट कर दिया. अब बैलेंस्ड का मतलब होता है आप उस रिएक्शन की प्रॉपर बैलेंसिंग करोगे. तो यहाँ पे बैलेंसिंग में मुझे बताओ, लेफ्ट हैंड साइड पे अभी मैं बैलेंसिंग स्टार्ट नहीं कर रही, पर इस इक्वेशन की तो हर कोई बता ही सकता है, बहुत सिंपल है. ठीक है, एच लेफ्ट हैंड साइड पे हाइड्रोजन दो हैं, राइट हैंड साइड पे भी हाइड्रोजन दो है. पर अगर हम ऑक्सीजन देखें तो लेफ्ट साइड ऑक्सीजन टू है, राइट साइड इज ऑक्सीजन ओनली वन. सो यहाँ पर यार टू लगाना पड़ेगा. पर अब हाइड्रोजन कितने हो गए, टू टू था फोर, तो यहाँ पे भी टू थे. सो दिस इज योर बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन. सो एक वर्ड इक्वेशन था, हाइड्रोजन रिएक्ट विद ऑक्सीजन टू फॉर्म वाटर. इन स्केलेटन में एच टू प्लस ओ टू इज फॉर्मिंग एच टू ओ. और जब बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन की बात आई तो आपने प्रॉपर उसको बैलेंस करके लिखा, प्लस आप इसके यहाँ पर स्टेट भी लिख दोगे. सब कुछ अपने तरफ से बेस्ट है ना, हाइड्रोजन गैस था, ऑक्सीजन गैस था, और वाटर जो फॉर्म है वो लिक्विड स्टेट में है. ठीक है, तो ये तीन बातें हमने डिस्कस करी जो कई बार बहुत डाउट्स होते हैं बच्चों को फर्स्ट फर्स्ट क्लासेस में, कि कहीं केमिकल चेंज लिखा है, कहीं केमिकल रिएक्शन लिखा है, और कहीं केमिकल इक्वेशन लिखा है. सो आई होप इट्स वेरी क्लियर नाउ, कॉन्सेप्ट शुड बी क्रिस्टल क्लियर. ठीक है, तो सबसे पहले केमिकल चेंज एक ब्रॉड टर्म है. कोई भी चीज में परिवर्तन, केमिकल परिवर्तन यानी केमिकल चेंज वर्सेस फिजिकल फॉर्म. ठीक है, फिजिकल परिवर्तन, तो फिजिकल में क्या होगा, जैसे ड्राइंग ऑफ क्लोथ्स हो गया. ठीक है, सिंपल सिंपल चीजें हैं, या आपने किसी आयरन रॉड को हीट करा, वो वापस ठंडी हो गई, ये फिजिकल चेंजेस है. पर अगर केमिकल चेंज होता है तो CST ऊपर नीचे किताबी भाषा में कलर चेंज, स्टेट चेंज हो जाए, या टेम्परेचर चेंज हो जाए, या एवोल्यूशन ऑफ अ गैस, या फॉर्मेशन ऑफ अ प्रेसिपिटेट. और साथ ही उसकी मेन जो उसको आपको समझने की जो ट्रिक होती है वो होती है केमिकल चेंज इज ऑलवेज इरिवर्सिबल. एक बार जो प्रोडक्ट्स बन गए वो वापस रिएक्टेड फॉर्म में कन्वर्ट नहीं हो सकते. ठीक है, तो ये हमारा केमिकल चेंज था. दूसरा केमिकल रिएक्शन. केमिकल रिएक्शन मतलब जो केमिकल चेंज हो रहा है, जब भी केमिकल चेंज होता है सो उसमें केमिकल रिएक्शन टेक प्लेस करते हैं. जैसे अभी देखा, हाइड्रोजन रिएक्ट विद ऑक्सीजन टू फॉर्म वाटर. सो केमिकल चेंज था, और क्योंकि स्टेट चेंज हो रही है, इरिवर्सिबल है, तो ये केमिकल चेंज है. फिर इसमें केमिकल रिएक्शन हमने लिखा, बोला कि हाइड्रोजन रिएक्ट करती है ऑक्सीजन के साथ टू फॉर्म वाटर, और ये केमिकल रिएक्शन इसमें होता है. और फिर जब उसको रिप्रेजेंट करा इक्वेशन के फॉर्म में, तो जब से वर्ड्स लिखे थे हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन फॉर्म्स वाटर, ये वर्ड इक्वेशन हो गया. स्केलेटन में लिखा H2 प्लस O2 फॉर्म्स H2O, सो दिस इज योर स्केलेटन इक्वेशन. और उसको प्रॉपर जब हमने बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन के फॉर्म में लिखा, 2H2 प्लस O2 फॉर्म्स 2H2O, उनकी नीचे स्टेट्स हमने यहाँ पर लिखी, और इस तरह से हमने उसको रिप्रेजेंट करा. ठीक है, सो दिस इज हाउ यू. तो जब भी केमिकल चेंज होता है आप उसको केमिकल रिएक्शन की मदद से रिप्रेजेंट कर सकते हो, और उसका रिस्पेक्टिव इक्वेशन लिखते हैं. सो नाउ लेट अस सी व्हाट द एनसीईआरटी हैज टू से. सो लेट्स रीड, एक एक लाइन हम रीड करेंगे, तुम अभी ध्यान से सुनते जाओ, एंड आई विल कीप हाइलाइटिंग इंपॉर्टेंट पॉइंट्स. ओके, सो कंसिडर द फॉलोइंग सिचुएशंस ऑफ डेली लाइफ. चलिए, मिल्क इज लेफ्ट एट रूम टेम्परेचर ड्यूरिंग समर, मतलब वही फर्मेंटेशन ऑफ मिल्क क्या हो जाएगा, केमिकल चेंज. ठीक है, फर्मेंटेशन ऑफ मिल्क विल बी अ केमिकल चेंज, इरिवर्सिबल है मेन. क्योंकि आयरन तवा इज लेफ्ट एक्सपोज टू ह्यूमिड एटमोस्फेयर, रस्टिंग के लिए ऑक्सीजन चाहिए और वाटर चाहिए, और हवा में उसको मॉइस्चर मतलब वाटर भी मिलेगा और ऑक्सीजन भी मिलेगा, तो रस्टिंग ऑफ आयरन हो जाएगा, केमिकल चेंज. ग्रेप्स गेट फर्मेंटेड, मीन्स ग्रेप से जैसे एल्कोहल बनता है, फर्मेंटेशन होता है, एल्कोहल से वापस ग्रेप्स ला सकते हो क्या, नहीं. सो केमिकल चेंज. फूड इज कुक्ड, ओ माई गॉड, अगेन फॉर्स अ केमिकल चेंज. देन फूड गेट्स डाइजेस्टेड, अगेन केमिकल चेंज. वी रेस्पायर, जो सेल्यूलर रेस्पिरेशन,
दैट इज ऑल्सो अ केमिकल चेंज. तो ये सारे केमिकल चेंजेस वो आपको केमिकल चेंज की तरफ ले जा रहे हैं. तो एनसीईआरटी की भी मतलब एनसीईआरटी की भी आदत है, पहले कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं और फिर बात करते हैं आगे, ठीक है. सो इन ऑल ऑफ द अबव सिचुएशंस द नेचर एंड द आइडेंटिटी ऑफ द इनिशियल सब्सटेंस यानी रिएक्टेंट हैज समवट चेंज्ड. We have already learned about physical and chemical changes in previous classes. Whenever a chemical change occurs, we can say that a chemical reaction has taken place. Obviously, chemical change ho raha hai, toh chemical reaction toh andar hi andar hoga hi. You may perhaps be wondering as to what is actually meant by a chemical reaction. Toh chemical change ho gaya, chemical reaction ki taraf aa rahe hain. How do we come to know that a chemical reaction has taken place? Let us perform some activities. Very important है NCERT की activities. Let's have a look at activity 1.1. Teachers, assistants and eyeglasses. ठीक है. चलिए तो पहले क्या करना है? Step 1. Clean a magnesium ribbon around 3-4 centimeter long by rubbing it with a sandpaper. क्यों? क्योंकि उसके ऊपर क्या होता है? Magnesium is a reactive metal. तो magnesium के ऊपर क्या होगा? अगर मैग्नीशियम रिबन थोड़ा भी पुराना है तो हवा में जो ऑक्सीजन है और जो नाइट्रोजन है उसके साथ वो अपने रिस्पेक्टिव मैग्नीशियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम नाइट्राइड ये सारे बना के उसने रखे ऊपर, लेयर ऑफ ऑक्साइड्स, कार्बोनेट्स, नाइट्राइड्स. तो ये वाली अपर लेयर को हमें हटाना है और हमें प्योर मैग्नीशियम के साथ रिएक्शन करना है. तो इस परत को हटाने के लिए क्या करोगे आप? रब इट विद अ सैंड पेपर. स्टेप नंबर 2, होल्ड इट विद अ पेयर ऑफ टॉंग्स. क्योंकि आप हीट करोगे तो ऑब्वियसली आपको एक संची जो केमिस्ट्री लैब की संची है वो उससे आपको पकड़ना पड़ेगा. तो होल्ड इट विद अ पेयर ऑफ टॉंग्स, बर्न इट यूजिंग अ स्पिरिट लैम्प. तो ये जो हम बर्नर लिखा है बंसन बर्नर यूज करते हैं, स्पिरिट लैम्प यूज कर सकते हो. एंड कलेक्ट द एश टू फॉर्म विच इज फॉर्म्ड इन अ वॉच ग्लास, देन बर्न द मैग्नीशियम रिबन कीपिंग इट अवे एज फार एज पॉसिबल अपनी आईज से. ऑब्वियसली बात है तो बहुत ही सिंपल सेटअप है, एक बर्नर लिया तुमने, ठीक है. और ये बर्नर को कोई टिल्ट करने की इतनी जरूरत नहीं है, शुरू शुरू में तो टिल्ट करना ही नहीं. ये आपका मैग्नीशियम रिबन है, फिर ये थोड़ी देर बाद बर्न करना शुरू होगा तो आप उसको टिल्ट कर दो ताकि जो ऐश निकल रहा है नीचे डिपॉजिट वो आपके वॉच ग्लास में कलेक्ट हो जाए. तो हम यहाँ पर देख सकते हैं वॉच ग्लास जिसमें हमारा ऐश कलेक्ट हुआ है वाइट कलर का है और वो ऐश जो है वो मैग्नीशियम ऑक्साइड है. इन्होंने लेबलिंग खुद ही कर दी, ठीक है. अब मैं यहाँ पर बताती हूँ क्या हो रहा है इस रिएक्शन में. बताओ मैग्नीशियम रिबन दिया तुमने, उसको क्लीन करा ताकि प्योर मैग्नीशियम से हमें अपना रिएक्शन करना है. और हवा में क्या क्या होता है? चलो पहले ऑक्सीजन तो होता ही है, बाकी देखते हैं और क्या क्या होता है. Mg+O2 व्हाइट कलर का एक डिपॉजिट बना, दैट इज MgO, मैग्नीशियम ऑक्साइड. मैग्नीशियम कैसा था भाई? सॉलिड स्टेट में था पहले भी. ऑक्सीजन कैसा था? गैसीय स्टेट में था. मैग्नीशियम ऑक्साइड व्हाइट कलर का वो जो डिपॉजिट है वो भी सॉलिड है, ठीक है. और यहाँ पे आप चाहो तो हीट लिख सकते हो, हमने क्योंकि उसको हीट करा है. फिर यहाँ पर आप इसका कलर भी लिख सकते हो, व्हाइट कलर का हमारा मैग्नीशियम ऑक्साइड बना है, ठीक है. अच्छा अब इसमें एक और एक्स्ट्रा चीज है, अगर किसी को इंटरेस्ट हो तो. मैग्नीशियम अगर नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट करता है, यही मैग्नीशियम हवा में तो N2 गैस भी है, ऑक्सीजन तो सिर्फ 21% होता है, एटमोस्फियर में नाइट्रोजन तो तुम्हारी 78% होती है. इन दोनों में से चलो ये बताओ ज्यादा रिएक्टिव कौन है, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन? ऑक्सीजन. ऑक्सीजन इसीलिए हर जगह ऑक्साइड और ऑक्सीजन का डिंडोरा ज्यादा पीटते हैं बिकॉज ऑक्सीजन इज मोर रिएक्टिव. पर नाइट्रोजन भी है वो कम रिएक्टिव है. क्यों? ऑक्सीजन में जब तुम आगे सीखोगे तुम चैप्टर 4 में कार्बन कंपाउंड्स, ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड होता है, नाइट्रोजन में ट्रिपल बॉन्ड होता है. जिस भी चीज में ट्रिपल बॉन्ड है मतलब वो बहुत स्टेबल है, ठीक है, उसको तोड़ना आसान नहीं है. तो नाइट्रोजन में ट्रिपल बॉन्ड होता है इसलिए नाइट्रोजन कम रिएक्टिव होती है, इट्स वेरी स्टेबल, ज़्यादा रिएक्ट नहीं करती. पर यहाँ पर ये तुम्हारी NCERT एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, जब तुम एक्स्ट्रा बाद में करोगे तो सिर्फ ऑक्साइड नहीं बनता नाइट्राइड भी बनता है. मैग्नीशियम प्लस N2 क्या बनेगा? मैग्नीशियम नाइट्राइड. इसको तुम लिखोगे कैसे? Mg3N2, ठीक है. ये तुम्हारा क्या बन गया? ये जो बना था दैट वॉज मैग्नीशियम ऑक्साइड. अभी जो हमारे पास बना है ये है मैग्नीशियम नाइट्राइड.
ये सब तुम्हें 9 से आना चाहिए कि इसकी वैलेंसी 2 होती है, इसकी 3 होती है, फिर जब कंपाउंड बनाते हैं तो देर इज अ क्रॉस ट्रांसफर ऑफ वैलेंसी। तो नाइट्रोजन की 3 मैग्नीशियम के नीचे लिखते हैं और मैग्नीशियम की 2 नाइट्रोजन के नीचे लिखते हैं। सो फाइनल जो कंपाउंड बनता है उसका नाम होता है Mg3N2, दैट इज मैग्नीशियम नाइट्राइड। यहाँ पर मेन अभी इससे मतलब है, इस पर वापस चलते हैं, मैग्नीशियम ऑक्साइड। ठीक है चलो, बैलेंसिंग बताओ इसकी कैसे करोगे। Mg+O2 फॉर्म्स MgO। लेफ्ट साइड और राइट साइड मैग्नीशियम तो 1-1 है, पर ऑक्सीजन यहाँ पर 2 है तो यहाँ भी 2 लगाना पड़ेगा। अब मैग्नीशियम भी 2 हो गया तो यहाँ पे भी 2 लगा देते हैं। ठीक है, सो और देखते हैं क्या लिखा है। You must have observed that the magnesium ribbon burns with a dazzling white flame. This is awesome. ज्यादातर हम अपने घर में जो चूल्हे का देखते हैं जो फ्लेम येलोइश ब्लू येलोइश कलर का है, जो फ्रेश नया सिलेंडर आता है तो ब्लू कलर का फ्लेम होता है, जब पुराना हो जाता है तो येलो कलर का फ्लेम होता है। यहाँ पर तुम्हें मिल रहा है व्हाइट कलर का फ्लेम। कई बार ये पूछ लेते हैं 1 मार्क में, व्हाट वाज द कलर ऑफ द फ्लेम। ठीक है, सो एनसीईआरटी का एज आई सेड ईच एंड एवरी वर्ड इज इम्पॉर्टेंट फॉर यू, राइट। सो डैजलिंग व्हाइट फ्लेम मिलता है, दूसरा व्हाइट पाउडर मिलता है। तो आपको क्या क्या फाइंडिंग्स मिली, डैजलिंग व्हाइट फ्लेम के साथ बर्न करा मैग्नीशियम रिबन, दूसरा उसने एक व्हाइट पाउडर फॉर्म करा। दिस पाउडर इज मैग्नीशियम ऑक्साइड, इट इज फॉर्म ड्यू टू रिएक्शन बिटवीन मैग्नीशियम एंड ऑक्सीजन विच वॉज प्रेजेंट इन द एयर, पर मैग्नीशियम नाइट्राइड भी बनेगा। ठीक है, वो एनसीईआरटी में बाद में एग्जाम्पलर में एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, मैंने अभी डिस्कस कर दिया। ठीक है, तो आई थिंक आज की क्लास के लिए इतना ठीक था, बिकॉज आज मेन तुम्हारा था ओरिएंटेशन क्लास, जिसमें तुम समझ पाओ कि केमिस्ट्री में क्लास 10th में क्या क्या चैप्टर्स हैं, क्या क्या कोर्स है और हमारी अप्रोच कैसी रहती है, वेरी प्रैक्टिकल लर्निंग, राइट। सो लेट मी रैप अप इन 1 मिनट व्हाट वी डिस्कस टुडे, आज कम ही पढ़ा है, नेक्स्ट क्लास में ज़्यादा हम कवर करेंगे। ठीक है, ताकि हमारा रैपो भी डिवेलप हो गया है। सो हमने पढ़ा कि केमिकल चेंज क्या होता है, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, केमिकल चेंज CST ऊपर नीचे एंड इरिवर्सिबल इज द की वर्ड। केमिकल रिएक्शन, कोई भी केमिकल चेंज होता है तो ऑब्वियसली अ केमिकल रिएक्शन उसमें टेक प्लेस होता ही है। ठीक है, उसको आप रिप्रेजेंट कर सकते हो केमिकल रिएक्शन को। केमिकल इक्वेशन होता है जो आप उसको केमिकल रिएक्शन जो हो रहा है उसको सिंपल फॉर्म है रिप्रेजेंट करने का। सो सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ केमिकल रिएक्शन वेद रिएक्टेंट्स आर रिटन ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, द प्रोडक्ट्स विच आर फॉर्म्ड आर रिटन ऑन द राइट हैंड साइड एंड द एरो इट टेल्स अस द डायरेक्शन ऑफ द रिएक्शन। ठीक है, सो आज हमने यही मेन पढ़ा है, कुछ एग्जाम्पल्स देखी कैसे आप डिफ्रेंशिएट करोगे केमिकल चेंज में, केमिकल रिएक्शन में, और कुछ कुछ रिवर्सिबल भी होते हैं, मतलब दोनों डायरेक्शन में रिएक्शन चलता रहता है, लेफ्ट टू राइट, राइट टू लेफ्ट। ठीक है, अब हम नेक्स्ट क्लास में जब और ज़्यादा चीज़ें डिस्कस करेंगे तो तुम्हारे सामने आएंगी और बातें, और साथ ही हमने एक्टिविटी 1.1 भी कवर करी। ठीक है, जिसमें हमने समझा कि कैसे सेटअप अपना लेना है, क्या क्या एक्टिविटी के 2 ऑब्जर्वेशंस थी, दैट इज देयर वाज वन डैजलिंग व्हाइट फ्लेम एंड आल्सो व्हाइट कलर्ड का जो तुम्हारा पाउडर बना था ऐश फॉर्म हुआ था, दैट वाज मैग्नीशियम ऑक्साइड, पर अंदर ही अंदर रिएक्शन में थोड़ा सा मैग्नीशियम नाइट्राइड भी बनता है। सो दिस वाज ओरिएंटेशन लेक्चर, नाउ इन द अदर कमिंग क्लासेस वी विल बी टेकिंग अप द कंसीक्वेंट पार्ट ऑफ एनसीईआरटी, राइट, यही हमारा बेस रहेगा। इन द कमिंग लेक्चर्स वी बी डूइंग बैलेंसिंग ऑल्सो, जो इस चैप्टर का सिर्फ एक ट्रिकी पार्ट है, बाकी सब सिंपल थ्योरी है और तुम्हें सब कुछ समझ में आएगा और मजा भी आएगा, राइट। सो आई होप इट्स टाइम टू रैप अप नाउ, हैव अ ग्रेट डे, गो थ्रू द लेक्चर साइड बाय साइड, मेक योर नोट्स एंड वट एवर डाउट्स यू हैव, एनी फीडबैक यू वॉन्ट टू शेयर, यू आर मोस्ट वेलकम इन द कॉमेंट सेक्शन। सो थैंक्स अ लॉट, टेक केयर एंड स्टे ब्लेस्ड।